अस्सलाम वालेकुम जी। आज 13 दिसंबर 2024 और हम मौजूद हैं जी खानपुर डैम। ये बोर्डिंग वाला पॉइंट है, ये बोर्डिंग है और ये मस्जिद है जी। अच्छा जी, ये हमारा पॉइंट है जी। ये हमने राड वगैरह लगाए हैं और अभी कोई चाल वगैरह तो नहीं हुई, लेकिन ये है कि धूप वगैरह सेकी जा रही है, धूप निकल आई है। एक 2 साल कह दो ना डाल के दिन रात होता है ना 2 साल मतलब।